अस्सलाम वालेकुम भाई लोग, खैरियत से होंगे आप लोग। देख सकते हैं हमारा ये पैकेज यूनिट है कूलेक्स का, जो हम आए थे कॉल पे। तो इसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा था भाई, हमारा यूनिट नहीं वर्किंग कर रहा था। रीज़न क्या हुआ था कि हमारा इंडोर मोटर शॉर्ट था। ये देख सकते हैं, हमने इंडोर मोटर निकाल रखा है। ये पूरी तरीके से इसका अंदर का कॉइल जल गया है शॉर्ट होके। तो हमारा ये यूनिट वर्किंग नहीं कर रहा था, बंद पड़ा था। तो हमने देखा है, चेक किया तो देखा था हमारा मोटर शॉर्ट है, मोटर ख़राब हो चुका है। तो हमने इसको अभी निकाला है, कंपनी लेके जाना है। फिर हम कंपनी से दूसरा मोटर लाएंगे तो इधर पे फिक्स करेंगे। ये देख सकते हैं पैकेज यूनिट है, जो हमारा ये इन साइड है, इंडोर यूनिट साइड है। जो हमने इसमें से मोटर निकाला है, हमारा ब्लोअर है, इससे ही हवा फेंकते हैं। ये इस साइड है, कॉयल है नीचे, आप देख सकते हैं। ये पैकेज यूनिट में गल्फ का ऐसे होता है, इधर एक साइड अपना इंडोर रहता है, एक साइड अपना आउटडोर रहता है। जो कंप्रेसर सिस्टम पूरा पीसीबी और कंडेंसर फैन रहता है एक साइड।